दोस्तों, विश्वास ट्यूब में आप लोगों का स्वागत है। आज आप देख रहे हो ग्रिलिंग टस सिरप। ये सिरप अगर आपको बहुत दिन से खांसी है, किसी वजह से भी हो सकता है, तो आप यूज़ करिए। बहुत दिन से अगर खांसी के दर्द है तो इस सिरप को यूज़ करने के बाद आप ठीक हो जा सकते हो। इस सिरप अगर आप स्मोक करते हो बहुत, तब भी इस सिरप बहुत काम आएगा। ग्रिलिंग टच सिरप है, 100 मिलीलीटर का है ये सिरप। और भी साइज़ वगैरह आपको मिल जाएगा। 100 रुपीज़ में ये 100 मिलीलीटर का ग्रिलिंग टच सिरप आपको मिल जाएगा आराम से।